अब जैसे आपको हिचकी आ रही है, आपने लाख यत्न किया, आपकी हिचकी बंद नहीं हो रही, तो आप ग्राम 1.5 ग्राम सौंठ पीस के बिल्कुल पाउडर बना लें मैदे की भांति, और उसमें थोड़ी सी आप मिश्री पीस के मिला दें। अब मिश्री और सौंठ मिला के जो आपने ये पाउडर बनाया, इसको आप किसी भी डिब्बे में सुरक्षित रखें। जब भी आपको हिचकी आने लगे तो आप इसको उंगली अंगूठे के अंदर लेके और ज़ोर से ऐसे सूंघें। इसके सूंघते ही जो इसकी गंध है सौंठ की, वो हिचकी बंद कर देती है। ये मैंने एक पे नहीं, पता नहीं कितने हजारों रोगियों पर अपनाया है नुस्खा।